आइए 57,000 का एक कंप्लीट पीसी बिल्ड आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, जो है परफेक्ट फॉर 1080p गेमिंग। प्रोसेसर में हमने लिया है इंटेल का कोर i5 12400F, गीगाबाइट का मदरबोर्ड है H610 गेमिंग वाईफाई DDR4, 16 GB की हमने कोर्सर की रैम ली है 3200 मेगाहर्ट्ज वाली, और कस्टमर के पास ऑलरेडी WD का एक SSD पड़ा था, हमने वही यूज किया है 500 GB का, तो वो कॉस्ट हमने इंक्लूड नहीं किए। गीगाबाइट का भाई ग्राफिक कार्ड है ईगल OC 8 GB वाला 555 एडिशन, और SMPS है अगेन गीगाबाइट की तरफ से 550 वॉट्स का, 5 साल वारंटी के साथ आता है। और भाई कैबिनेट एंटी स्पोर्ट का ICE 112 4 ARGB फैन के साथ आपको ये मिलता है। कुछ इस तरीके का लुक आ रहा है फाइनल। अगर आपको भी ऐसा पीसी बिल्ड कराना है तो आप हमारी शॉप विजिट कर सकते हो। हमारी शॉप वडोदरा गुजरात में है, और स्क्रीन के ऊपर हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाएगा।